बूंद बूंद के हेतु कभी तुझको तरसाएगी हाला। बूंद बूंद के हेतु कभी तुझको तरसाएगी हाला। कभी हाथ से छिन जाएगा तेरे ये मादक प्याला। पीने वाले साकी की मीठी बातों में मत आना। मेरा भी गुण यूं ही गाती एक दिवस थी मधुशाला। ये लड़की जो आज तुझ पे कुर्बान है, जो तुझ पे जान लुटा रही है, कभी मुझे भी इतना ही प्यार करती थी। ले मेरे तजुर्बों से सबक ए मेरे रकीब। 2-4 साल उम्र में तुझसे बड़ा हूं मैं। मुसलमान और हिंदू हैं दो, एक मगर उनका प्याला। मुसलमान और हिंदू हैं दो, एक मगर उनका प्याला। एक मगर उनका मदिरालय, एक मगर उनकी हाला। कोई हिंदू की शराब अलग, मुसलमान की शराब अलग नहीं होती। हिंदू का मदिरालय अलग, मुसलमान का मदिरालय अलग नहीं होता। यह अलग बात है कि हिंदुओं का भगवान मंदिर में रहता है और मुसलमानों का खुदा मस्जिद में, लेकिन उनके मदिरालय तो एक ही है। मुसलमान और हिंदू हैं दो, एक मगर उनका प्याला। एक मगर उनका मदिरालय, एक मगर उनकी हाला। दोनों रहते एक न जब तक मंदिर मस्जिद में जाते। बैर बढ़ाते मंदिर मस्जिद, मेल कराती मधुशाला। मंदिरों और मस्जिदों में दुश्मनी होती है, लेकिन मैखानों में, शराब खानों में मिल के जाम छलकाए जाते हैं। वहां सिर्फ मोहब्बत होती है, सिर्फ दोस्ती होती है। कोई भी हो, शेख, नमाजी या पंडित जपता माला। बैर भाव चाहे जितना हो, मदिरा से रखने वाला। एक बार बस मधुशाला के आगे से होकर निकले, देखूं कैसे थाम न लेती दामन उसका मधुशाला। एक बार गुजर के तो देखो मधुशाला के रास्ते से, आपका दामन थाम के बैठा लेगी। बैठो, कहां जा रहे हो। आज करे परहेज जगत, पर कल पीनी होगी हाला। ये जो अध्यात्म की शराब है, ये आपको आज नहीं तो कल पीनी ही होगी। कभी तो आपको समझ में आएगा कि इस शराब की गहराई क्या है। कभी तो आपको ये समझ में आएगा कि ये शराब आपके लिए पीनी कितना जरूरी है। आज करे परहेज जगत, पर कल पीनी होगी हाला। आज करे इनकार जगत, पर कल पीना होगा प्याला। होने दो पैदा मद का महमूद जगत में कोई फिर। मद का महमूद होने दो पैदा मद का महमूद जगत में कोई फिर। जहां अभी है मंदिर मस्जिद, वहां बनेगी मधुशाला। और ये मधुशाला मोहब्बत की मधुशाला है, जहां कोई बंटवारा नहीं है, जहां कोई छोटा नहीं है, जहां कोई बड़ा नहीं है, कोई गैर नहीं है, किसी का किसी से कोई बैर नहीं है। ये उस मधुशाला की बात हो रही है। यज्ञ अग्नि सी धधक रही है मधु की भट्टी की ज्वाला। जहां शराब ढाली जाती है, वो भट्टी यज्ञ की अग्नि की तरह दहक रही है, धधक रही है। यज्ञ अग्नि सी धधक रही है मधु की भट्टी की ज्वाला। ऋषि सा ध्यान लगा बैठा है हर मदिरा पीने वाला। मुनि कन्याओं सी मधुघट ले फिरती साकी बालाएं। किसी तपोवन से क्या कम है मेरी पावन मधुशाला। ये तपस्थली है मेरी। सोम सुरा पुरखे पीते थे, हम कहते उसको हाला। सिर्फ नाम बदला है। पहले सोम सुरा कहते थे, आज शराब कहते हैं, हाला कहते हैं। सोम सुरा पुरखे पीते थे, हम कहते उसको हाला। द्रोण कलश जिसको कहते थे, आज वही मधुघट आला। वेद विहित ये रस्म न छोड़ो, वेदों के ठेकेदारों। युग युग से है पूजती आई, नई नहीं है मधुशाला। बच्चन वेदांत और अध्यात्म की बात करते हैं, लेकिन उसी के साथ जब इश्क के बारे में बोलते हैं तो ऐसा बोलते हैं, ऐसा लिखते हैं कि पढ़ने वाले पढ़ते रह जाएं, सुनने वाले सुनते रह जाएं। जिसने इश्क नहीं किया वो क्या जिया। तू अगर इश्क में बर्बाद नहीं हो सकता, जा तुझे कोई सबक याद नहीं हो सकता। लालायित अधरों से जिसने हाय नहीं चूमी हाला। हर्ष विकंपित कर से जिसने हा न छुआ मधु का प्याला। जिसने कांपते हुए हाथों से शराब का प्याला छुआ नहीं। हर्ष विकंपित कर से जिसने हा न छुआ मधु का प्याला। हाथ पकड़ लज्जित साकी का पास नहीं जिसने खींचा। व्यर्थ सुखा डाली जीवन की उसने मधुमय मधुशाला। तुमने अपनी सांसें बर्बाद कर दी, जिंदगी बर्बाद कर दी अगर तुमने इश्क नहीं किया। अधरों पर हो कोई भी रस, जिह्वा पर लगती हाला। होठों पर कुछ भी रख दो, लेकिन अंदर जबान पर तो शराब का ही स्वाद आता है।
अधरों पर हो कोई भी रस, जिह्वा पर लगती हाला, भाजन हो कोई हाथों में, लगता रखा है प्याला। हर सूरत साकी की सूरत में परिवर्तित हो जाती, आंखों के आगे हो कुछ भी, आंखों में है मधुशाला। निदा फाजली कहते हैं, कहीं कहीं से हर चेहरा तुम जैसा लगता है, तुमको भूल न पाएंगे हम, ऐसा लगता है। सुमुखी तुम्हारा सुंदर मुख ही मुझको कंचन का प्याला, तुम्हारा चेहरा ही मेरे लिए सोने के प्याले में भरी हुई शराब है। सुमुखी तुम्हारा सुंदर मुख ही मुझको कंचन का प्याला, छलक रही है जिसमें माणिक रूप मधुर मादक हाला। मैं ही साकी बनता, मैं ही पीने वाला बनता हूं, जहां कहीं मिल बैठे हम तुम, वहीं गई हो मधुशाला। मधुशाला कहां है जहां हम और तुम मिल गए। ये मिलना तो ठीक है, लेकिन इस मिलन के बाद की जो कहानी है वो बहुत दिल तोड़ती है। सब कुछ बदल जाता है। 2 दिन ही मधु मुझे पिलाकर ऊब उठी साकी बाला, 2 दिन ही मधु मुझे पिलाकर ऊब उठी साकी बाला, भरकर अब खिसका देती है वो मेरे आगे प्याला। नाज अदा अंदाजों से अब हाय पिलाना दूर हुआ, अब तो कर देती है केवल फर्ज अदाई मधुशाला। सब कुछ कितना बदल गया, मैं वही हूं, तुम वही हो, लेकिन मोहब्बत के नाम पर सिर्फ फर्ज अदाई बाकी रह गई है। ये भरम क्यों के रिश्तों में गहराई है, आके तस्लीम कर लें जो सच्चाई है। ना वो दीवानापन है तेरे प्यार में, ना मेरे दिल में वो बेकली रह गई। सब कुछ कितना बदल गया। नाज अदा अंदाजों से वो हाय पिलाना दूर हुआ, अब तो कर देती है केवल फर्ज अदाई मधुशाला। जिसने मुझको प्यासा रखा, बनी रहे वो भी हाला। ऐसे दुआएं कौन देता है, कवि दे सकता है कि जिसने मुझको प्यासा रखा, बनी रहे वो भी हाला। जिसने जीवन भर दौड़ाया, बना रहे वो भी प्याला। मत वालों की जिभ्या से हैं कभी निकलते श्राप नहीं, दुखी बनाया जिसने मुझको, सुखी रहे वो मधुशाला। नहीं चाहता आगे बढ़कर छीनूं औरों की हाला, हमें किसी की जमीन छीनने का शौक नहीं, हमें तो अपनी जमीन पर हलों की हाजत है, शाहिर कहते थे। नहीं चाहता आगे बढ़कर छीनूं औरों की हाला, नहीं चाहता धक्के देकर छीनूं औरों का प्याला। साकी मेरी ओर न देखो, मुझको तनिक मलाल नहीं, इतना ही क्या कम आंखों से देख रहा हूं मधुशाला। गालिब भी कहते थे, गो हाथ को जुम्बिश नहीं, आंखों में तो दम है, रहने दो अभी सागरों मीना मेरे आगे। मैं इतना कमजोर हो चुका हूं, इतना लाचार हो चुका हूं, हाथ इतने अशक्त हैं कि अब शराब का प्याला अपने हाथों से उठा भी नहीं सकता, लेकिन आंखें बाकी हैं, आंखों में रोशनी सलामत है, तो ये प्याला कम से कम मेरी आंखों के सामने तो रहने दो, इससे ही तसल्ली कर लूंगा। अब आप सोचिए कि ना गालिब शराब के प्याले की बात कर रहे थे और ना बच्चन कर रहे हैं। दोनों के लिए प्याले का एक लार्जर कॉन्टेक्स्ट है। प्याला यानी प्यार, प्याला यानी इश्क, प्याला यानी जिंदगी। एक समय संतुष्ट बहुत था, पा मैं थोड़ी सी हाला, मैं थोड़ी सी शराब चख के ही खुश था। एक समय संतुष्ट बहुत था, पा मैं थोड़ी सी हाला, भोला सा था मेरा साकी, छोटा सा मेरा प्याला। छोटे से इस जग की मेरे स्वर्ग बलाएं लेता था, विस्तृत जग में हाय गई खो मेरी नन्ही मधुशाला। दुनिया बड़ी हो गई और जो छोटी सी मधुशाला थी, जो मेरी छोटी सी खुशियां थी, वो सब कहीं खो गई। बहु तेरे मदिरालय देखे, बहु तेरे देखी हाला, हजारों शराब खाने देखे और हजारों तरह की शराबें चखी। बहु तेरे मदिरालय देखे, बहु तेरे देखी हाला, भांति भांति का आया मेरे हाथों में मधु का प्याला। एक एक से बढ़कर सुंदर साकी ने सत्कार किया, जची न आंखों में पर कोई पहले जैसी मधुशाला। जो बात तुम में थी किसी और में कहा। अहमद फराज कहते हैं, ये महरूमी नहीं पासे वफा है। ऐसा नहीं कि मुझे कोई और मिल नहीं सकता या मिला नहीं, लेकिन यह वफादारी का लिहाज है। ये महरूमी नहीं पासे वफा है, कोई तेरे सिवा देखा न जाए। ये आंखें किसी और को देखती ही नहीं है, ये मोहब्बत का वफादारी का लिहाज है। कितनी जल्दी रंग बदलती है अपना चंचल हाला,
ये जो शराब है ये कितनी जल्दी रंग बदल लेती है, कितनी जल्दी रंग बदलती है अपना चंचल हाला, कितनी जल्दी घिसने लगता हाथों में आकर प्याला, कितनी जल्दी साकी का आकर्षण घटने लगता है। प्रात नहीं है वैसी जैसी रात लगी थी मधुशाला। रात इस मधुशाला का जो तेवर था, जो कलेवर था, जो नशा था, जो शबाब था, वो सुबह क्यों नहीं है? सब कुछ बदल क्यों गया? वो शबाब ढल क्यों गया? हर शय करीब आके कशिश अपनी खो गई, वो भी मरीज़े शौक का दरमा न कर सके। शकील बदायूनी कहते हैं कि जो पास आया, जो मिल गया, उसकी कीमत कम हो गई। और निदा फाजली भी यही कहते हैं, दुनिया जिसे कहते हैं जादू का खिलौना है, मिल जाए तो मिट्टी है, खो जाए तो सोना है। मोहब्बतें बाकी रहें इसके लिए दूरियां भी जरूरी हैं। उस प्याले से प्यार मुझे जो दूर हथेली से प्याला, उस प्याले से प्यार मुझे जो दूर हथेली से प्याला, उस हाला से चाव मुझे जो दूर अधर मुख से हाला। प्यार नहीं पा जाने में है, पाने के अरमानों में पा जाते तब हाय न इतनी प्यारी लगती मधुशाला। अगर पा जाते तो ये मधुशाला इतनी अजीज नहीं लगती। बूंद बूंद के हेतु कभी तुझको तरसाएगी हाला, बूंद बूंद के हेतु कभी तुझको तरसाएगी हाला, कभी हाथ से छिन जाएगा तेरे ये मादक प्याला। पीने वाले साकी की मीठी बातों में मत आना, मेरा भी गुण यूं ही गाती एक दिवस थी मधुशाला। ये लड़की जो आज तुझ पे कुर्बान है, जो तुझ पे जान लुटा रही है, कभी मुझे भी इतना ही प्यार करती थी। ले मेरे तजुर्बों से सबक ए मेरे रकीब, 2-4 साल उम्र में तुझसे बड़ा हूं मैं। ये न समझना पिया हलाहल मैंने जब न मिली हाला। ऐसा मत समझना कि जब मुझे शराब नहीं मिली तो मैंने जहर पी लिया। ऐसा नहीं है, मेरे सामने शराब भी मौजूद थी, फिर भी अपनी मर्जी से मैंने जहर वाला प्याला उठा लिया। ये ना समझना पिया हलाहल मैंने जब न मिली हाला, तब मैंने खप्पर अपनाया ले सकता था जब प्याला। जले हृदय को और जलाना सूझा, मैंने मरघट को अपनाया जब इन चरणों में लौट रही थी मधुशाला। जब मेरे कदमों में पूरी दुनिया की वसतें, पूरी दुनिया की आसाइशें बिछी हुई थी, तब मैंने फुरकतें चुन ली, तब मैंने गरीबी चुन ली, तब मैंने महरूमी चुन ली। ये मेरा चुनाव था, ये मेरा चॉइस है। कटोरा लेके फिरना तो हमारा शौक है, वरना कई सुल्तान शामिल हैं हमारे कर्जदारों में। मेरे शव पर वह रोए हो जिसके आंसू में हाला, जिसके आंसुओं में शराब नहीं है उसे मेरी लाश पर रोने का भी हक नहीं है। मेरे शव पर वह रोए हो जिसके आंसू में हाला, आह भरे वो जो हो सुरभित मदिरा पीकर मतवाला। दे मुझको वो कंधा जिनके पद मग डग मग होते हों, और जलूं उस ठौर जहां पर कभी रही हो मधुशाला। भले कच्ची उम्र में जिंदगी की शाम आ जाए, ये मुमकिन ही नहीं कि खून पे इल्जाम आ जाए। हमारे गांव में बहनें उसे राखी न बांधेंगी, पलट के जंग से भाई अगर नाकाम आ जाए। सावन की झड़ी जब लगती है, बूंदों में तू ही बरसता है। तू ही तो है जो झरनों के पानी में छुप के हंसता है। मजाज चुप हो गए, बड़ी गहरी चुप्पी और बड़ी गहरी सोच में डूब गए। राजा साहब ने पूछा, किस सोच में डूब गए मियाँ, क्या हुआ? मजाज ने बड़े अदब से जवाब दिया, राजा साहब सोच रहा हूं कि अगर शराब पीना छोड़ दिया तो मैं 400 रुपयों का करूंगा क्या? प्यार पर बस तो नहीं है मेरा, लेकिन फिर भी तू बता दे मैं तुझे प्यार करूं या ना करूं। तूने खुद अपने तबस्सुम से जगाया है जिन्हें, उन तमन्नाओं का इजहार करूं या ना करूं। तू किसी और के दामन की कली है, लेकिन मेरी रातें तेरी खुशबू से बसी रहती हैं। तू कहीं भी हो तेरे फूल से आरिज़ की कसम, तेरी पलकें मेरी आंखों पे झुकी रहती हैं। जुबानों के जानकार मानते हैं कि अगर मॉडर्न उर्दू पोइट्री में गालिब के बाद कोई एक नाम चुनने की शर्त हो, सिर्फ एक नाम, तो वो नाम फिराक गोरखपुरी का होगा।
इतना बड़ा रुतबा है फ़राक साहब का, और ये सिर्फ उनके शेरों, उनकी गज़लों, उनकी नज़मों की बदौलत नहीं है। उनके भक्कड़पन, उनकी जिंदा दिली, छोटे बड़े को एक मानने वाली उनकी सोच और उस शख्सियत का नतीजा है जो अपने जीते जी ही लेजेंड बन चुकी थी, जिसकी कहानियां यूनिवर्सिटी कैंपस में दिन रात गूंजती रहती थी।